नमस्कार, मैं मेश अरोड़ा अपने चैनल अरोमा वेज किचन में आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं बनाने जा रही हूँ तुलसी का काढ़ा। तो चलिए बनाते हैं तुलसी का काढ़ा। सब्सक्राइब कीजिए अरोमा वेज किचन को और बेल आइकन को दबाएं ताकि मेरी वीडियो सबसे पहले आपको मिल सके। सबसे पहले एक पैन लेंगे, उसमें 2 गिलास पानी डालेंगे। फिर 20 से 25 तुलसी के पत्ते, 1 टेबलस्पून सौंफ, 1 टीस्पून काली मिर्च, 4 छोटी इलायची, 2 लौंग, 1 इंच अदरक का टुकड़ा डालकर इसे उबलने के लिए रख देंगे। जब आधा पानी सूख जाए तो गैस बंद कर दें। इसे रोज़ाना 2 से 3 बार पी सकते हैं। इससे हल्का बुखार, खांसी, जुकाम जल्दी ठीक हो जाते हैं। आप सर्दी के दिनों में सुबह रोज़ाना चाय की जगह ये काढ़ा पिएंगे तो कभी खांसी जुकाम होगा ही नहीं। फिर छान कर 1 कप के करीब काढ़ा लें और 1 चम्मच शहद डालकर पिएं। गर्मी के दिनों में ये काढ़ा आधा कप ही लें और शहद ना डालें। चीनी या मिश्री डालें क्योंकि शहद बहुत गर्म होता है। और तुलसी की मात्रा भी आधी ही रखें क्योंकि तुलसी की तासीर बहुत गर्म होती है। ये काढ़ा मैंने 2 कप बनाकर दिखाया है। आप ज़्यादा मात्रा में बनाकर छानकर फ्रिज में रख सकते हैं। जब भी पीना हो 1 कप काढ़ा लें और गर्म करें, शहद मिलाकर पी लें। ये देखें तुलसी का काढ़ा बनकर तैयार है।